देखो मेरिया दो आसा ने बटाले तो पार्टी हाईकमान जिन्हों भी टिकट दे ठीक है वो इस तरह का कैंडिडेट आए कि जेदे नाल सारे बटाले का जड़ा जो टोटल लोग ने जिन्हों प्यार है वो एक तो वो चीज़ मेनटेन हो वे। देखो जी मेरी नज़र च देखो त्रिपत रजिंदर सिंह बाजवा भी बहुत ठीक ने अश्विनी सेखड़ी भी ठीक ने ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਠੀਕ ਨੇ ਇੱਕ ਹੈਗਾ ਵੀ ਠੀਕ ਨੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਕਹੀਏ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਮਕਸਦ ਦੋਵਾਂ ਨਾਲ ਇੱਕੋ ਵਰਗਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜਾਂ ਵੀ 'ਚ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨਾਗੀ ਇਸ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਕਿਸਮਤ ਅਜਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਹੱਥ ਅਜਮਾਓਗੇ ਕਿ ਜਾਂ ਵਜ਼ਨ ਵਧਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਆ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਵਜ਼ਨ ਵਧਾਉਣ ਦੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਜੋ ਕੈਲੀਬਰ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਖਾਲੀ ਇਹ ਪੁਆਇੰਟ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਬੜਾ ਰੌਲਾ ਪਿਆ ਹੈ ਬਟਾਲਾ ਬਟਾਲਾ ਬਟਾਲੇ 'ਚ ਕੋਈ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨਹੀਂ ਸੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਕਹਾਂ ਹੁਣ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਅਨਾਊਂਸ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਟਿਕਟਾਂ ਦੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਸਿਆਸੀ ਬਟੇਰੇ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਨੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗੇ ਬਟੇਰੇ ਬਟਾਲੇ ਦੇ ਹੀ ਨੇ ਔਰ ਬਟਾਲੇ ਦਾ ਦਾਣਾ ਚੁਗਣ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਜੇ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਤਾਂ ਦਾਣਾ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬਟਾਲੇ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬਟਾਲੇ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੇ ਕਿ ਬਟਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਯੂਨਿਟ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿੰਨੇ ਰਾਮਗੜੀਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਤੁਸੀਂ ਸੈੱਟ ਕੀਤੇ ਕਿੰਨੇ ਰਾਮਗੜੀਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦਵਾਇਆ ਕਿੰਨੇ ਰਾਮਗੜੀਏ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਫਖਰ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿ ਨਾਕੀ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਨੇ ਅੱਜ ਵੀ ਲਾਗੇ ਲਾਗੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ 'ਚ ਬਟਾਲੇ 'ਚ ਕੋਈ ਕੰਮ ਮੈਨੂੰ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਗਾ ਕਿ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਬੋਰਡ ਲਾ ਕੇ ਘੁੰਮਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਕੰਮ ਕਰਤਾ ਜੇ ਮੈਂ ਰਾਮਗੜੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਤਾ ਜੇ ਅਸ਼ਨੀ ਸੇਖੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਵਾਰਸ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤ੍ਰਿਪਤ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਆ ਗਏ ਪ੍ਰਤਾਪ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਬਟਾਲਾ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਭਾਈ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਵਾਰਸ ਹੀ ਨੇ ਬਟਾਲੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਗੱਡੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੂੰ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਬਟਾਲਾ ਦੀ ਟਿਕਟ ਔਰ ਇੱਕ ਗੱਡੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹੋਂ ਬਟਾਲੇ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਔਰ ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਐਕਸ ਆਰਟੀਆਈ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨਾਗੀ ਕੋਲੋਂ ਜੀ ਨਾਗੀ ਸਾਹਿਬ ਲੋਕ ਤਾਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੂੰ ਦੌੜਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਟਾਲੇ ਨੂੰ ਦੌੜ ਪਏ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਮੈਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਬਟਾਲੇ ਨਹੀਂ ਦੌੜਿਆ ਆਇਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਬਟਾਲੇ ਦਾ ਜੰਮਪਲ ਹਾਂ ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਕਾਰੋਬਾਰ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਹੀ ਹਰ ਇੱਕ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਮੰਨ ਲਓ ਸੇਖੜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਟਾਲੇ ਕਰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੋਠੀਆਂ ਉੱਤੇ ਨੇ ਤ੍ਰਿਪਤ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਕੋਠੀਆਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੇ ਮੇਰੀ ਵੀ ਕੋਠੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪਰ ਅਚਾਨਕ ਬਟਾਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਣਾ ਮਤਲਬ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੋਚਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਅਚਾਨਕ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨਾਗੀ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਏ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨੂੰ ਸੰਯੋਗ ਕਹੀਏ ਕਿ ਜਾਂ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਫਿੱਟ ਸੀ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਟਿਕਟ ਲੈਣ ਲਈ ਆ ਜਾਏਗਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਰਵਿੰਦਰ ਨਾਗੀ ਜਿਹੜਾ ਗੱਡੀ ਫੜੇਗਾ ਬਟਾਲੇ ਪਹੁੰਚੇਗਾ ਨਹੀਂ ਇਸਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਟਿਕਟ ਦਾ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਦਾਅਵੇਦਾਰ ਨਹੀਂ ਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆ ਕੇ ਕੋਈ ਟਿਕਟ ਲਈ ਆਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲਈ ਟਰਾਈ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਟਿਕਟ ਮਿਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਇੱਥੇ 40 ਸਾਲ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ 5-7 ਸਾਲ ਹੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਮੈਂ ਕੋਠੀ ਪਾਈ ਹੈ ਬਾਕੀ ਮੇਰਾ ਸਾਰਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹਜੇ ਵੀ ਘਰ ਬਟਾਲੇ 'ਚ ਹੀ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਖਾਲੀ ਬਟਾਲੇ ਦਾ ਜੰਮਪਲ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦੇ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ ਨਾਲ ਹਮਦਰਦੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਜਵਾਨ ਹੋਏ ਹਾਂ ਆਖੇ ਰਵਿੰਦਰ ਨਾਗੀ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਹੈ ਕੀ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਕਿ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਨੂੰ ਗੋਲ ਮੋਲ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਕੇ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਕੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕੀ ਜੇ ਬਟਾਲੇ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਆਸ ਰੱਖੀਏ ਦੇਖੋ ਮੇਰੀਆਂ ਦੋ ਆਸਾਂ ਨੇ ਬਟਾਲੇ ਤੋਂ ਪਾਰਟੀ ਹਾਈਕਮਾਨ ਜਿਹਨੂੰ ਵੀ ਟਿਕਟ ਦੇਵੇ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਆਏ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਬਟਾਲੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜੋ ਟੋਟਲ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਮੇਨਟੇਨ ਹੋਵੇ ਦੂਜਾ ਬਟਾਲੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤਰੱਕੀ ਹੈ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪ੍ਰਾਇਰਟੀ 'ਤੇ ਬੰਦਾ ਉਹ ਕਰਾਏ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਐਸਾ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਦੇਖੋ ਜੀ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਦੇਖੋ ਤ੍ਰਿਪਤ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਠੀਕ ਨੇ ਅਸ਼ਵਨੀ ਸੇਖੜੀ ਵੀ ਠੀਕ ਨੇ
प्रताप बाजवा भी ठीक ने जिन्हां दे नाम चलते पे ने। एक तुसी कह रहे हो बहुत ठीक ने, एक हैगा भी ठीक ने, बहुत आले नूं किवें कहीए? नहीं, मेरा मकसद दोवां नाल इक्को वर्गा इस तिन्नां नाल ही, वह बहुत या वी च कोई बहुत फर्क नहीं हुंदा, सारे मेरे हिसाब नाल ठीक ने। ठीक है, तो जे मैं अपने आप नूं तुसी मैनूं पुछण डए हो तो मैं भी अपने आप नूं ठीक समझना। तो आखिर रविंदर सिंह नागी इस वारी कोई किस्मत अजमा रहे ने या हाथ अजमाओगे कि जां वजन वधाउण वास्ते आए हैं इत्थे? नहीं, मेरा कोई वजन वधाउण दा कोई परपज नहीं गा, क्योंकि मेरे कोल पंजाब 13-14 सीटां ते मेरी फैडरेशन जिहड़ी चलदी है उन्हां दियां 5-7 हज़ार वोटां हर सीट ते हैगियां ने। मैनू कोई वजन वधाउण दी लोड़ नहीं, ऑलरेडी मैं चेयरमैन हैगा। हुण मैं इस टाइम पंजाब रामगढ़िया वैलफेयर बोर्ड का चेयरमैन हैगा गौरमेंट वालों, पहलों मैं RTI कमिश्नर रहा। मैनू वजन वधाउण दी इस करके कोई लोड़ नहीं हैगी कि मेरा जो कैलीबर है वह सारिया सरकारां नूं पता है, अकाली दल नूं भी पता है, कांग्रेस नूं भी पता है, आप नूं भी पता है, तो कोई वजन वधाउण दी गल नहीं गी। मेरा तो खाली ये पॉइंट सी क्योंकि बड़ा रौला पिया है बटाला बटाला बटाले च कोई कैंडिडेट नहीं, कांग्रेस का नहीं, अकालिया का नहीं। चलो अकालिया का सुचा सिंह छोटे पुर जी एक कि फसली बटेरे जो किसी वेले फसल पकती है ना ज वढ़न का टाइम आता उदों तो कई बार इदा कह दिता कि वेखो जी फसली बटेरे आ गए। सो मैं तुहानू की कहां हुण इलैक्शन आने वाली ने, अनाउंस होने वाली ने, टिकटां की गलबात हो रही है, ये सियासी बटेरे ने कितों आए ने? नहीं, ये सियासी बटेरे कोई नहीं गए, बटेरे बटाले के ही ने और बटाले का दाणा चुगण आए ने, और जे मौका मिले तो दाणा चुग के बटाले की तरक्की करके दिखावांगे। और एक चीज़ है नागी साहब, असी काफ़ी चर्चा करते हैं अक्सर सुनते, तुसी की दावा करोगे बटाले की गल करनी हो भी? मैं बटाले तो जिवें तुसी हुण RTI कमिश्नर हो, तुसी दस्सिया कि मैं रामगढ़िया फैडरेशन नूं पूरे पंजाब दे विच रन भी कर रहे हैं, अगर कोई बटाले तो तुहाडे नाल गल करे कि बटाले दे विच तुहाडा यूनिट कित्थे है, की कर रहे हैं, किवें कर रहे हैं, किन्ने रामगढ़िया जिन्हां दे बच्चे तुसी सैट कीते, किन्ने रामगढ़िया जिन्हां नूं कारोबार दवाया, किन्ने रामगढ़िया जिहड़े अज फखर दे नाल इह गल कह सकदे आ कि नागी साहब साडे लीडर ने, उहदे वास्ते कोई गल कहणी? देखो इस तरह के बटाला जदों मैं इत्थे फैडरेशन चलाई सी 1997 च, ठीक है, 1997, ठीक है, उदों तो इत्थे रामगढ़िया दे बहुत काम मैं करदा रहा। अज भी लागे लागे पिंडा च, गुरदासपुर जिले च, बटाले च कोई काम मैनू बंदा कहिंदा है तो मैं कोई ये नहीं गा कि उहदा कोई बोर्ड ला के घूमना कि मैं इहदा काम करता जे, मैं रामगढ़िया दा काम करता जे, क्योंकि मैनू एक टैग लगाता गवर्नमेंट ने कि रामगढ़िया वेलफेयर बोर्ड का चेयरमैन लगाता, इस करके मैं उन्होंने तो कम करता ही करता, पर मैं कोई भी कम करता। कोई भी तुहाडे को उदा आउंदा उहदे ते वखरे नज़ारे ने, पर नज़ारे जिहड़े मिले ने मिले तो रामगढ़िया एक फैडरेशन चालू हुई तुहाडे नाल कुछ लोग ने जिन्हां ने दिन रात मेहनत की। सो बिल्कुल मैं चाहना कि जिहड़ी फैडरेशन ने जिन्हां जो माण सत्कार रविंदर सिंह नागी नूं दित्ता है वो माण सत्कार जिहड़ी बाकी तुहाडी टीम होर किहनूं किहनूं मिले? देखो जी बटाले तो देखो असी जदों तुरे सीगे, तुसी भी मेरे नाल वाइस प्रेजिडेंट हुंदे सी यूथ दे, मनजीत हंसपाल भी हुंदे सी, हरिंदर सिंह भी हुंदे सीगे जिहड़े अजकल MC हैगे ने, ते हुण मनजीत सिंह भी अच्छी अपनी पोजिशन लई बैठे ने, वो भी अपने आप च काफ़ी लोगों के नेड़े ने, कोई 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 इदा दा मौका बने तो उन्होंने भी चांस मिल जाएगा। तुसी हो, तुसी एक बहुत अच्छा जिहड़ा वर्ल्ड चैनल है उहदे तुसी अज आधार बन के बैठे हो, शायद तुसी मेरे नाल ना अटैच हुंदे, तुसी भी अपना काम मोबाइल का या जो भी करते सी करी जाते, ये तो एक तरीका होंगे अगे आन का, एक मौका बनता है, ब्रांच निकलती। चलो मैं तुहाडे तो शॉर्ट चेज समझना चाहूँगा, बटाला हुण असी आए हैं, अक्सर बटाले आने का हरेक का सियासी, क्योंकि तुसी सियासी भी नाल हो जिथे तुसी फैडरेशन के लीडर हो नाल सियासी भी हो, तो सियासी पक्षों की नज़रिया है, की सोच के आए हो, सियासत का इतों तुहानू कोई फायदा होने वाला है कि जां कोई ट्राई आए करना है, जिदा एक नेरे च तीर मारी दा, नेरे वाला तीर है कि जां वाकई ही कुछ करने वाला है? देखो इस तरह है, इस तरह का कोई बंदा दुनिया से पैदा नहीं होया कि जिहड़ा इलैक्शन तो पहलों कहे कि मैं जित जावांगा। मैडम पटल CM हुंदे सी पंजाब दे, इलैक्शन च जाके हार गए, ठीक है, होर बड़े लीडर ने जिहड़े मंत्री होने के बावजूद 50,000 तो जितते थे 50,000 तो हार। नागी साहब तुसी लड़ोगे, इहदा मतलब है कि आपां टिकट अगर कांग्रेस पार्टी देगी तो लड़ांगे कि जां लड़ांगे भावें आजाद लड़िए? इस तरह का कुछ नहीं गा, मैं जे लड़ांगा तो पार्टी टिकट तो लड़ांगा, नहीं तो नहीं लड़ांगा, नहीं तो नहीं लड़ांगा। अच्छा, जे तुसी बटाले दे विचों किसी नूं चाहते हो कि यह लीडर बटाले च आ जाए तो बेस्ट भला हो सकता है, तुसी किन्नूं मानते हो कि बटाले का सही वारिस कौन है? ये बड़ा टेढ़ा जिहा सवाल तुसी मैनूं पुछदे पए हो,
मेरे हिसाब ना तो इतने वारस बहुत है ने। अश्विनी सिखड़ी सब तो पहला वारस है, उस तो बाद त्रिपत रजिंद्र सिंह बाजवा जी आ गए, प्रताप बाजवा जी शुरू तो बटाला गुरदासपुर के नाल ने। इस करके मेरी नज़र तो भाई सारे जड़े इतने के वारस ही ने। मैं किसी नूं इच एक सिंगल पॉइंट नहीं दे सकता कि ए बहुत वधिया ते आ कड़ मेरे लिए तो सारे चंगे ने। बहुत बहुत शुक्रिया अरविंदर नागी जी तुहाड़ा। सो इस साढ़े ना अरविंदर सिंह नागी, सो उन्हों का कहना कि जो भलवानी गेड़ा है ना इस करके मारे गए ताकि कांग्रेस में थोड़ी जी जान पाई जाए, नाल दी नाल जी को रामगढ़िया फैडरेशन की माला के मणके कुछ टेढ़े मेढ़े हुए ने तो थोड़े जे सीधे किए जाए ताकि कांग्रेस के नाल उन्होंने तोरिया जाए। बेशक इन्हों के मनपसंद लीडर जोड़े उन्होंने इन्होंने जिक्र भी किया, उन्होंने लीडर चो किसी को एक चाहते नहीं कि बटाले की कमांड मिले, पर इन्हों का यही कहना कि जिस तरीके ने यह भी दावा ठोक रहे हैं कि मैं भी कांग्रेस पार्टी वालों जोड़ा इलैक्शन लड़न का बटाले तो इच्छक हाँ, लेकिन अगर बटाले तो उन्होंने टिकट मिलती है तो पूरे दमखम के नाल इलैक्शन लड़नगे भी और जित के कांग्रेस की झोली च पाणगे भी, पर लेकिन अगर टिकट किसी होर नूं मिलती है तो भी कांग्रेस पार्टी नूं जिताउण वास्ते हरेक तरीके दे नाल पूरा सहयोग जरूर करके। विगद्रोहक सच दी आवाज़ दा टीवी NRI।